दोस्तों, आज मैं आपको दिखा रहा हूँ 500 रुपये के अंडर का मिनी वैक्यूम क्लीनर जो कार, डेस्क, कीबोर्ड सबको क्लीन कर देगा। इसमें मिलता है पावरफुल सक्शन, छोटा साइज और यूएसबी से इजीली रिचार्जेबल। डस्ट हो, क्रम्स हो या कार के कॉर्नर सबको आसानी से क्लीन कर देता है। और सबसे बड़ी बात, सुपर लाइटवेट है, पॉकेट साइज। इसमें आपको मिलते हैं मल्टीपल नोजल्स, नैरो स्पेस के लिए, ब्रश क्लीनिंग के लिए, सब काम एक हाई डिवाइस करेगा। और प्राइस सिर्फ 349 रुपये के बजट में बेस्ट क्लीनर। अगर आप कार क्लीन करते रहते हो या डेस्क हमेशा डस्टी होता है, तो ये मिनी वैक्यूम क्लीनर आपके लिए परफेक्ट है। अच्छा लगेगा वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब फॉर मोर बजट गैजेट्स।